फैक्ट नंबर 1, प्रकृति द्वारा बनाया गया सबसे कठोर और ठोस पदार्थ हीरा है। फैक्ट नंबर 2, तितली फूलों का स्वाद अपने पैरों से पता लगाती है। फैक्ट नंबर 3, जब बच्चे 7 साल के होते हैं तो झूठ बोलना शुरू कर देते हैं। फैक्ट नंबर 4, अगर कोई व्यक्ति पूरी रात जागता है तो उससे उसकी 150 कैलोरी नष्ट हो जाती है। फैक्ट नंबर 5, मनुष्य का शरीर कमजोर रात के 3 से 4 के बीच में होता है। ज़्यादातर लोगों की मृत्यु नींद में इसीलिए होती है।